सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन में कीबोर्ड साउंड ऑन या फिर ऑफ कैसे आप लोग करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने वीवो डिवाइस की सेटिंग्स को ओपन करना होगा। उसके बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है। देन यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। सिंपल आप इस पर क्लिक करें, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है। अदर साउंड्स एंड वाइब्रेशन में आपको ऑप्शन मिलेगा कीबोर्ड साउंड का, ठीक है। तो सिंपल आपको देखिए यहाँ पे टच साउंड मिल रहा है ना, फोर्थ वाला। तो सिंपल आप इसे ऑन ऑफ कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये जो सिस्टम है टच साउंड वाला, वो आपको कीबोर्ड में भी काम करेगा। मतलब एक पर्टिकुलर कीबोर्ड वाला ऑप्शन नहीं रहता आपको, आप सिंपल इसे भी ऑन ऑफ करके साउंड को अपने कीबोर्ड के ऑन ऑफ कर सकते हैं। ओके, सो टॉपिक इस कवर। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।